अस्सलाम वालेकुम जी। तो गाइस कैसे हो, ठीक हो सब दोस्त। ये मैं आया हूँ एक ट्रैक में। देखें ट्रैक में घास नीचे से आ रही है, दरख्तों के पत्ते भी माशाल्लाह से आ रहे हैं। अभी ऐसा ऐसा पत्ते आते जाएंगे तो मज़ीद खूबसूरती बढ़ती जाएगी। ठीक है। और जब ये पत्ते शत्ते आ जाते हैं ना, तो ये जो जंगल है इधर जानवर जो है ना वो बसेरा करना शुरू कर देते हैं। ये देखें, ये होल बना हुआ है किसी जानवर का ही है। ये देखें जी, माशाल्लाह से कितना प्यारा व्यू है।